हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। काफ़ी दिन हो गए वीडियो आए तो इसलिए सॉरी। तो आज हम बनाएंगे दही की लस्सी। घर पर आपको बना के दिखाऊंगा दही की लस्सी, मीठी लस्सी जो बनाते हैं दुकान पे मिलती है बाहर। तो आज मैं उस बना के दिखाऊंगा आपको। तो उसके लिए हमें चाहिए होगा दही। ये हमने दही को जमा लिया था रात को। ये दही चाहिए होगी हमें, और गर्मी है इसलिए थोड़ी बर्फ़ ताकि ठंडा हो जाए, और चीनी चाहिए होगी हमें। ये हमने चीनी ले ली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले दही को निकाल लेते हैं एक बर्तन में। जितने मेंबर है उसी हिसाब से बना लें। आप डाल दें इसमें चीनी। जितना आप मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से चीनी इसके अंदर डाल लें। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल लें बर्फ का। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छे से चीनी को इसमें मिल जाने दें। तो दोस्तों चीनी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब इसमें डाल देते हैं बर्फ। देखिए हमारी लस्सी, आप इसे छाछ भी कह सकते हैं और दही का पानी भी कह सकते हैं, ये हो चुका है तैयार। चलिए अब डालते हैं इसको गिलास में और टेस्ट करके बताता हूँ कैसा बना है। अब डाल लेते हैं इसको गिलास में। देखिए दोस्तों कितना गाढ़ा और ठंडा, एक नंबर की लस्सी हमारी बनी है। गर्मी के हिसाब से एक नंबर की चीज़। तो चलिए दोस्तों अब करते हैं इसकी टेस्टिंग। एक नंबर मीठा और ठंडा दही का गिलास, बहुत ही बढ़िया। आप भी बनाकर जरूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।